सुख जितने अनिश्चित और मिथ्या हैं, उतने ही निश्चित और सच हैं दुख। दुख हमेशा हमसे पीठ सटाकर बैठा रहा और सुख खुश दिनों की कल्पनाओं की भांति कविताओं में ही रहा। हमने दुख में तसल्ली देने के लिए सब ठीक हो जाएगा जैसे शब्द नहीं कहे। निराश करते शब्द तसल्ली नहीं देते, ऊब पैदा करते हैं। हमने चूमा एक दूजे के माथे को और कहा सब ठीक है। हम वो थे जो सिर्फ खो देने के लिए बने थे, सब कुछ खोकर भी हमने बचा लिया प्रेम। हमारे पास खुश होने के लिए प्रेम की असंख्य स्मृतियां थी। देर रात तक अपनी अपनी छतों पर बैठे एक ही तारे को देखते रहना, मीलों दूर रहकर भी साथ रहने का इससे अच्छा तरीका हमें नहीं आता था। हम साधारण थे, बहुत साधारण। हम प्रेम में लिपटी सुकून भरी बातें अपने हृदय की किसी गहरी कोर पर रखते और शिकायतें जुगनों पर लिखकर उड़ा देते एक दूसरे के शहर की ओर। दुख हमारे प्रेम का पुल रहा। जितना दुख आया उतना ही अधिक प्रेम किया हमने एक दूसरे से। इस जहां से परे किसी और दुनिया में अगर सुख मिला भी तो हम रो देंगे एक दूजे से लिपटकर, क्योंकि दुख के आदि लोग दुख के बाद भी चुनते हैं दुख ही, और दुख ने ही सिखाया कि सुख है तुम्हें प्रेम करते रहना। ये कविता जो मैंने आपको सुनाई ये हेमंत परिहार की है। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। दुख आए, कुछ भी आए, प्रेम तो कर ही सकते हैं ना, वो तो हमारे हाथ में है। तो चलिए प्रेम करते हैं।